पोहा यानी कि चिवड़ा कितना हेल्दी है ये सबको पता है। वेट लॉस कराने में बहुत हेल्पफुल होता है पोहा। पर क्या आपको पता है किन किन कंडीशन में किन लोगों को पोहे का बिल्कुल भी सेवन नहीं करना चाहिए? नंबर 1, जिन लोगों को इंडाइजेशन की प्रॉब्लम है, खाना अच्छे से नहीं पचता है, उन लोगों को बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए क्योंकि खाने में भारी होता है, पचने में भारी होता है पोहा। नंबर 2, जिन लोगों को कॉन्स्टिपेशन की समस्या, पेट साफ नहीं होता है, उनको भी अवॉइड करना चाहिए। नंबर 3, जिन लोगों को पाइल्स की प्रॉब्लम है, एसिडिटी की प्रॉब्लम है, IBS की प्रॉब्लम है, इन लोगों को भी पोहा अवॉइड करना चाहिए। नंबर 4, प्रॉपर मील लेने के बाद, खाना खाने के बाद पोहे का सेवन बिल्कुल मना किया गया है और आचार्य चरक ने भी बोला है कि एक साथ बहुत सारे पोहे का यानी कि चिवड़े का सेवन आप ना करें, आपकी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होगा।